प्राचीन काल गरवा जी जो आराधना करता है उसको फल मिलता है जी। हम संतों की सेवा करते हैं, बूढ़े आदमी, बूढ़ों की कोई मानेगा मौज मारेगा। ऊपर जाने के लिए ये कुछ सीढ़ियाँ बनी हुई है, जिसको देखते हैं हम भी ऊपर चल के कि और हमें क्या देखने को मिलते हैं। फिलहाल जगह तो भाई बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर कुछ जानकारी दी गई है। यह दीवार श्री बलवीर सिंह मास्टर जी पुत्र श्री राम स्वरूप चौधरी ग्राम भट्टी भजिंट व श्री मोरध्वज चौधरी पुत्र श्री मंगूराम चौधरी ग्राम रेस्ती ने भक्त जनों की सुविधा के लिए सन 2006 में बनवाई। तो भाई यहाँ पर आने वालों के हित में यह काम किया गया है। हवा तो इतनी अच्छी आ रही है कि बहुत ही बढ़िया हवा है, लेकिन ठंडी का मौसम है फिलहाल, शुरुआत है और सीढ़ियों पे चढ़ने की वजह से थोड़ा गर्मी भी लग रही है, तो ये हवा बहुत ही आराम दे रही है फिलहाल। बारिश के समय में ये रास्ते बहुत ही खतरनाक हो सकते हैं। पानी की बड़ी रहती होगी ये जगह और पानी सरकने से इस रास्ते पर फिसलन बहुत ही अधिक होती होगी। ऊपर में कुछ आवाज़ आ रही लगता है और भी कुछ लोग ऊपर पहुँचे हुए हैं। ये कुछ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं ऊपर जाने के लिए। आगे में कुछ और निर्देश श्री हनुमान धारा मार्ग गोस्वामी रामदास जी की आज्ञा अनुसार पंडित शिवलाल शर्मा अलवर ने सन 1935 में निर्माण कराया। कुछ लोग आगे झरने से आते हुए पानी में शायद मस्ती कर रहे होंगे। I know that you like it. मछली है क्या भाई? खूब है यार, छोटी है। वो बेटा आगे गए, वो बंदरों को छेड़ दिया ना। बंदर छेड़ वही छेड़ दी, पकड़ ले। गलती से छेड़ दिया। उधम करो लिंक की ना। बंदर परेशान करेंगे क्या? करेंगे नहीं, छेड़ना नहीं है बस। अपन परेशान करेंगे। कोई पहले से छेड़ा तो नहीं है ना उनको? हाँ, यही कह रहा हूँ मैं, छेड़ देंगे।
भाई कुछ इस तरह से है गरवा जी महाराज का ये जो झरना है, देखने में काफ़ी आकर्षक है। और यदि आप लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये जगह आपको कैसी लग रही है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो यहाँ पर एक बार तो ज़रूर आएंगे। जगह ही कुछ ऐसी है भाई, बिल्कुल मूवी का एक सीन चल रहा है। ये देखिए कितना साफ पानी, बंदर पानी में से कुछ निकाल के खा रहा है। पानी निकल तो यहाँ से रहा है, पर इसके आगे और ये पानी कहाँ से आता है पता नहीं, देखना पड़ेगा। ऊपर में ये शायद मंदिर होगा या पता नहीं, ऊपर चल के देखते हैं। बहुत डर लग रहा है, क्या पता कहीं इनका अटैक हो गया तो अपने तो सामने इस तरह से दो दो चार चार के झुंड बना के बैठे हुए हैं ये बंदर। लेकिन मेन जो यहाँ का दृश्य है भाई, यहाँ की पहाड़ियाँ, इससे और ऊपर जाके देखते हैं। पत्थर की इतनी बड़ी बड़ी चट्टान है। शायद बरसात में ये जगह पूरा पानी से भरी हुई रहती होगी, और पहाड़ों से जो पानी है, बरसात का जो पानी है, इधर से ही बह के जो झरने के रास्ते से नीचे की तरफ जाता होगा। बिल्कुल खड़ी खड़ी पहाड़ियाँ हैं यहाँ पे। इस झरने पे सबसे ऊपर हम जहाँ तक जा सकते हैं सेफली, जहाँ तक कोई हमें नुकसान ना हो। वैसे तो हम और भी ऊपर जा सकते हैं शायद, लेकिन सेफ रहकर हमको कोई किसी तरह का नुकसान ना हो तो हम यहाँ तक शायद आ सकते हैं। और यहाँ से नीचे जो भी है पानी में नहाना या लोगों का जो भी इंजॉयमेंट, जो भी उनका मनोरंजन है, यहाँ से नीचे की तरफ ही रहता है मेरे हिसाब से। और इससे ऊपर तो शायद ही कोई जाता होगा। बंदरों से थोड़ा डर भी लग रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा ही बंदर यहाँ पे दिख रहे हैं। चारों तरफ से अब हम यहाँ से धीरे धीरे नीचे की तरफ निकलेंगे।
एक पत्थर खिसक गया तो समझ लीजिए जितने लोग हैं सबकी यहाँ पे वाट लगने वाली है। गरवा जी महाराज पहले कभी आया नहीं था, आज यहाँ भी आना हो गया और अब यहाँ से वापसी करेंगे। सब कुछ देखने के बाद रिजल्ट ये आया कि यहाँ पर सबसे सही समय जो है आने का वो बरसात है। अगर बरसात का समय नहीं है तो आप यहाँ बिल्कुल भी ना आएँ, क्योंकि बरसात में यहाँ पर जो आनंद आने वाला है वो और किसी समय नहीं आने वाला है। सामने एक छोटा सा कुंड है और इसमें बिल्कुल साफ छोटी छोटी जो मछली हैं वो दिख रही हैं। मैं थोड़ा नज़दीक जाता हूँ, शायद कैमरे में भी ये दिखाई दे। कैमरे में दिख रही है, अगर आप लोग शायद देख सकते हैं इसे। तो ये पानी बहुत ही साफ है और मछलियाँ इतनी ज़्यादा हैं कि आप गिनती नहीं कर सकते। मैं देख पा रहा हूँ बिल्कुल साफ इसे। बहुत ही अधिक मछली हैं इसमें, बहुत ही अधिक मछली है। अब यहाँ से नीचे की तरफ उतरेंगे और चलेंगे अपने घर की तरफ। Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want, like it. I know that you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around with me. You said that you were down, you said that you were down, you said that you were down. हवा की आवाज़ अगर आप लोग शायद सुन सकते होंगे, क्योंकि ये जो पॉइंट है यहाँ पे हवा बहुत ही अच्छी आ रही है और काफ़ी तेज़ आ रही है। और भाई साहब मुझे सीढ़ियों से उतरना था, लेकिन आप देखो मैं कहाँ जा रहा था। इससे जो गिरता हुआ पानी मैं उधर से उतरने जा रहा था। अच्छा हुआ मैं देख लिया। बहुत ही बढ़िया हवा चल रही है, बहुत ही अच्छी हवा चल रही है यहाँ पे। यहाँ से नीचे की तरफ मैं दिखाता हूँ, क्योंकि जो झरने से गिरता हुआ पानी यहाँ से डायरेक्ट नीचे जा रहा है। आप यहाँ से देखो, ये है यहाँ से नीचे में कुछ
लड़के दिख रहे होंगे, शायद नहाने की तैयारी में है। ठंडी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जुनून के आगे कुछ भी नहीं देख सकते। पानी को छू करके पहले देख रहे हैं कि ठंडा कितना है। कपड़े तो उतार चुके हैं, लेकिन देखते हैं भाई साहब लोग पानी में कूद सकते हैं या बाहर से ही हाथ पैर धो के निकल जाए। यहाँ से चलेंगे नीचे की तरफ। काफ़ी अच्छी जगह है। देखिए यहाँ से नीचे की तरफ मैं दिखाता हूँ, क्योंकि जो झरने से गिरता हुआ पानी यहाँ से डायरेक्ट नीचे जा रहा है। आप यहाँ से देखो, ये है, यहाँ से नीचे में कुछ लड़के दिख रहे होंगे, शायद नहाने की तैयारी में है। ठंडी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जुनून के आगे कुछ भी नहीं देख सकते। पानी को छू करके पहले देख रहे हैं कि ठंडा कितना है। कपड़े तो उतार चुके हैं, लेकिन देखते हैं भाई साहब लोग पानी में कूद सकते हैं या बाहर से ही हाथ पैर धो के निकल जाए। यहाँ से चलेंगे नीचे की तरफ। काफ़ी अच्छी जगह है।